दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब? इस बदलते मौसम में एक समस्या आजकल बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है। एक तो मौसम बदल रहा है, दूसरा वायु प्रदूषण बहुत ज़्यादा है। खाँसी, खाँसी सूखी और तर 2 तरह की अक्सर होती है। इन दोनों खाँसियों के लिए एक घरेलू नुस्खा बता रहा हूँ, आप तैयार कर सकते हैं उसको खुद। फिटकरी, जिसको एलम बोल रहे हैं, फटकड़ी भी बोलते हैं, वो किराने की दुकान से ले आइएगा और उसको तवे पर भूनना है। तवे के ऊपर डाल दीजिए, वो पिघल जाएगी और उसका जैसे बताशा होता है, ऐसे बन जाएगा। और ठंडा जब हो जाए, उसको अच्छी तरह भुन जाए, ठंडा हो जाए, उसको उतार लीजिए और उसको चाकू से निकाल लीजिए। 10 ग्राम लेना है वो, भुनी हुई फिटकरी का पाउडर 10 ग्राम, भुनी हुई फिटकरी 10 ग्राम, उसको बारीक पीस लेना और 100 ग्राम लेनी है देसी खांड, वो भी मिल जाएगी पंसारी के यहाँ, देसी खांड बोलेंगे वो दे देगा वो। उस फिटकरी को उसमें मिला लीजिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए और उसकी 20 खुराक बना लीजिए, इस बराबर-बराबर मात्रा में। इस मिश्रण की फिटकरी जो पीसी है, भून कर आपने, वो और खांड, इन दोनों को अच्छे से मिक्स करके और उसकी बराबर मात्रा में 20 खुराक बना लें। अगर सूखी खाँसी है, तो रात को सोते समय 1 खुराक दूध के साथ ले लें, रोज़। और अगर तर खाँसी है, तो पानी से लें, गुनगुने पानी से, सोते टाइम रात को। 20 दिन तक लगातार ले लीजिए और दिन में 1 या 2 बार अदरक को छील कर और उसको आग के ऊपर भून कर, छोटा टुकड़ा लेके ना, उसको अदरक को छोटा टुकड़ा लेके, छील के चाकू में फँसा के उसको भून लो आग के ऊपर और उसको चूसें, सुबह और दोपहर को 2 बार। खाँसी में आराम मिल जाएगा, 100% मिल जाएगा। आप दोस्तों किसी भी तरह की स्वास्थ्य संबंधी समस्या से परेशान हैं और उसका आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट चाहते हैं, तो आप संपर्क कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ, संपर्क कर सकते हैं और उस मेरे नंबर पर आप व्हाट्सएप कीजिएगा, कॉल मत कीजिएगा। और मिलना चाहते हैं, तो आपको उसका पूरा पता आपको वहाँ मिल जाएगा। हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय आयुर्वेद। थैंक यू। मेरा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, तो उसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इससे मुझे मोटिवेशन मिलता रहे, मैं आपको और ऐसे वीडियो बनाकर देता रहूँ। थैंक यू।